सर्दी, खांसी, अस्थमा जैसी समस्या से अगर आप परेशान हैं, तो आपको ये स्वसारी प्रवाही की 15 से 20 ml सुबह, दोपहर, शाम लेना चाहिए। छोटे बच्चों को 5 ml से 10 ml तक सुबह, दोपहर, शाम इसका सेवन करना चाहिए। पहले खुराक से ही खांसी, कफ, बलगम, अस्थमा की समस्या में राहत मिल जाता है।